तो आप और मैं निश्चिंतों की आवाज के साथ कहीं दाखिल होंगे। अब वो नया यरूशलेम होगा, वो नया यरूशलेम होगा। तो चर्च, आर यू रेडी? जमीन पर प्रोफेटिकली इस बात को सील करने के लिए कि एक दिन हम इसी तरह बादशाही में जाएंगे, एक दिन वो फिर आएगा। इस बार वो कफारा दे रहे नहीं, बल्कि अपने खून से खरीदे हुए लोगों को ले रहे हैं। हालेलुया, हालेलुया। एक और कदम है, आपके बच्चे इस मुल्क में अच्छी सीटों पर काम करेंगे।